بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قابل احترام بزرگو، عزیز دوستو اور دینی بھائی، اللہ رب العزت نے جیسے ظاہری اعمال میں سے بہت سارے اعمال کو فرض یا واجب قرار دیا ہے، جیسے نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، صدقات واجبہ، قربانی وغیرہ، یہ ظاہری اعمال ہے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرض یا واجب قرار دیا ہے، لازم اور ضروری قرار دیا ہے. ایسے ہی ظاہری اعمال میں سے کچھ ایسے ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے گناہ اور حرام قرار دیا ہے، جیسے شراب پینا، زنا کرنا، سود کھانا، رشوت لینا وغیرہ. ظاہری اعمال ایسے ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ناجائز اور حرام قرار دیا ہے، گناہ کے کام قرار دیا ہے. جیسے ظاہری اعمال میں فرض یا واجب اور حرام یا گناہ کے درجے ہیں، ایسے ہی ہمارے روحانی اور باطنی اعمال میں سے بھی کچھ ایسے ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرض یا واجب قرار دیا ہے. جیسے اللہ کی وحدانیت کا، اللہ کے ایک ہونے کا عقیدہ رکھنا، یہ یقین رکھنا، دل سے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کرنا، آخرت اور جنت اور جہنم وغیرہ کا عقیدہ رکھنا، تقوی، صبر، شکر، اللہ کے فیصلے پر راضی رہنا، اللہ تبارک و تعالی کے ہر فیصلے کو دل سے تسلیم کرنا، یہ دلوں کے اعمال، باطنی اور روحانی اعمال ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے فرض یا واجب قرار دیا ہے. ایسے ہی کچھ باطنی اعمال، کچھ دلوں کے روحانی اعمال ایسے ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے، ناجائز اور گناہ قرار دیا ہے. انہی دلوں کے اور باطنی روحانی اعمال میں سے، گناہوں میں سے ایک بہت بڑا گناہ یہ حسد ہے. حسد یہ ہے کہ انسان تمنی و زوال نعمت الغیب،
इंसान दूसरे आदमी को अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से मिलने वाली नेमत के जाहिर हो जाने की, खत्म हो जाने की तमन्ना करे। किसी को अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से मिलने वाली नेमत के मुताल्लिक उसके दिल में जलन हो, कुड़न हो कि उसको क्यों ये अहदा मिल गया, क्यों ये माल मिल गया, क्यों ये मनसब अता कर दिया गया। ये हसद सिर्फ एक गुनाह ही नहीं बल्कि बहुत सारे गुनाहों के वजूद में आने का जरिया और सबब है, बहुत सारी बुराइयों के वजूद में आने की जड़ और बुनियाद ये दिलों में पाया जाने वाला हसद और जलन। इसी वजह से शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने तफसीर अजीजी में लिखा है कि आसमानों पर सबसे पहला जो गुनाह हुआ वो भी हसद है और जमीन पर सबसे पहला जो गुनाह हुआ वो भी हसद है। आसमान पर सबसे पहले जो गुनाह हुआ वो क्या, शैतान ने, इबलीस ने हजरत आदम अलैहिस्सलात वस्सलाम पर हसद किया था। जो अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलात वस्सलाम को पैदा फरमाया और ये फरमाया وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً, परवरदिगार ने फरिश्तों से ये कहा कि मैं आदम को, इंसान को रुए जमीन में खिलाफत अता करने वाला हूँ, रुए जमीन में अपना खलीफा और नाइब बनाने वाला हूँ। और फरिश्तों को ये हुक्म दिया कि उस जुदूल आदम, आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा करो। हालांकि अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी के सामने सजदा ये जायज नहीं, मगर उस वक्त अल्लाह ही का हुक्म था कि आदम अलैहिस्सलाम की तअज़ीम और एहतराम के खातिर आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया जाए। तो फरिश्तों का आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करना हकीकत में ये नहीं था बल्कि फरिश्तों को हुक्म था कि अल्लाह के हुक्म के सामने सजदा करें, अल्लाह के हुक्म को सजदा करना। हमारी शरीयत में अल्लाह के अलावा किसी के सामने सजदा जायज नहीं, यहां तक के तअज़ीम और एहतराम के खातिर भी किसी के सामने झुकने को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जायज नहीं करा दिया। आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया लव कुंतु आमुरु अहदन अन यस्जुद लिअहदिन, अगर मैं किसी को हुक्म देता किसी के सामने सजदा करने का लअमरतुल मरअत अन तस्जुद लिज़ौजिहा, तो मैं बीवी को हुक्म देता कि शोहर के सामने सजदा करे, शोहर का एहतराम, शोहर की आजमत के खातिर। मगर चूंकि अल्लाह के अलावा किसी के सामने सजदा जायज नहीं है तो बीवी को भी यह हुक्म नहीं कि शोहर के सामने झुके, हालांकि शोहर की इताअत को वाजिब करार दिया कि जायज कामों में उसकी बात माने, मगर झुकना किसी के सामने नहीं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उस वक्त में फरिश्तों को यह हुक्म दिया था कि उस जुदू ले आदम, आदम के सामने सजदा करो, हकीकत में अल्लाह के हुक्म के सामने सजदा था। तो इबलीस ने, शैतान ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर असर किया, जलन किया कि मैं इतने सालों से यहां हूं, इतना पाकबाज, इतना पारसा मुत्तकी, इतनी इबादत करने वाला, इतनी नेकियां करने वाला, और मुझे जमीन की खिलाफत न मिले और आदम को मिल जाए, ऐसा कैसे हो सकता है। हसद किया था और तकब्बुर किया था। खलकतनी मिन नारिन व खलकतहू मिन तीन,
शैतान ने ये कहा था कि परवरदिगार तूने मुझे तो आग से पैदा किया, आदम को मिट्टी से पैदा किया, तो आग से पैदा हुआ हूं, मेरी हैसियत ऊंची, मैं बड़ा तकब्बुर और आदम छोटा, और उसी तकब्बुर और घमंड की वजह से उसने असद किया। असद का एक सबब तकब्बुर और घमंड है। तो असद की वजह से शैतान को अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह से मर्दूद करार दिया गया, रास्ते दरगाह करार दिया गया कि हमेशा के लिए तू मर्दूद है। ये तो सबसे पहला गुनाह जो आसमानों पर हुआ वो हसद है, जलन है। जमीन पर सबसे पहला गुनाह हुआ वो भी कौन सा है? हसद और जलन है। सबसे पहला गुनाह जमीन पर कौन सा हुआ? काबिल ने हाबिल को कत्ल कर दिया। ये कत्ल करना क्यों था? ये भी हसद की वजह से था कि हाबिल की शादी जिस औरत के साथ होने वाली है ये बड़ी खूबसूरत है, और काबिल जो काफिल था, नाकाबिल था, वो ये सोच रहा था कि उसकी शादी इतनी खूबसूरत औरत के साथ क्यों हो, मेरी उसके साथ होनी चाहिए। उसी हसद और जलन की वजह से हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने दोनों को हुक्म दिया कि अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कुछ नजराना, कुछ कुर्बानी पेश की जाए, जिसकी कुर्बानी अल्लाह तआला के यहाँ कबूल, उसके मुताबिक फैसला होगा। दोनों ने अपनी अपनी कुर्बानी पेश की। हाबिल ने एक मोटा ताजा दुम्बा पेश किया कुर्बानी में, और काबिल ने मुट्ठी भर अनाज पेश किया। अब उस जमाने में सदाकत और कुर्बानी वगैरह की कबूलियत की अलामत यह होती थी कि उसको पहाड़ पर रख दिया जाता, एक आग आती और उसको ले जाती। अगर आग ने आकर उसको खा लिया, ले गए, तो समझ लो कि ये काबिल कबूल, और अगर आग ने नहीं खाया तो समझो कि सदके में खोट है, कुर्बानी में खोट है, कबूल। चुनांचे हाबिल का सदका कुर्बानी कबूल कर ली गई, काबिल चूंकि नाकाबिल था, इखलास नहीं था उसके दिल में, हसद और जलन, उसकी कुर्बानी कबूल नहीं हुई। तो उसने हसद की वजह से ये कहा कि लाअक्तुलन्नक, मैं जरूर तुझे कत्ल कर दूंगा, और उसने कत्ल कर दिया हाबिल को। ये जमीन पर सबसे पहला गुनाह है जो वजूद में आया। तो आसमानों पर सबसे पहले जो गुनाह वजूद में आया वो भी हसद, और जमीन पर सबसे पहले जो गुनाह वजूद में आया वो भी हसद। हसद बहुत सारे गुनाहों के वजूद में आने का सबब, और हसद ये इंसान की नेकियों को मिटा देने वाला है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इय्याकुम वल हसद, हसद से बचो, जलन से बचो। क्यों? आगे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बड़ी प्यारी मिसाल देकर के उसको समझाया, इय्याकुम वल हसद, हसद से बचो, فَإِنَّ الْحَسَدَ يَأْكُلُ الْحَسَنَاتِ, حسد نیکیوں کو ایسے ہی کھا جاتا ہے, كَمَا تَأْكُلُ النَّارُ الْحُطَبَ, جیسے آگ سوکھی لکڑیوں کو کھا جاتا ہے, آگ سوکھی لکڑیوں کو کھا جاتی ہے, یا بعض روایات میں العشب, گھاس تنکے کو کھا جاتی ہے۔ ایسے ہی حسد انسان کی نیکیوں کو ختم کر دینے والا ہے۔ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक और रिवायत में उसको एक और मिसाल से समझाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अस्तगफर इलैकुम दाउल उमम क़ब्लकुम, तुम्हारे अंदर आहिस्ता आहिस्ता तुमसे पहले गुजरी हुई कौमों की बुराइयां फैलती जा रही है। वो क्या है?
अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल हसद वल बग़्बा, वो हसद और कीना दिलों का जलन, दिलों में अपने मुसलमान भाइयों के बारे में अदावत, नफरत और दुश्मनी, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उसकी मदम्मत, उसकी बुराई बयान करते हुए इरशाद फरमाया हियल आलिकत, ये हसद मूंदने वाला अमल, मूंदने वाला अमल है। क्या मतलब मूंदने वाला? आगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ही उसकी वजाहत की कि ये मूंदने वाला अमल है। ला अकुलु तहलुकु शअर, मैं ये नहीं कहता कि बालों को मूंद देता, उस तरह बालों को मूंदने वाला है, बालों का सफाया करने वाला है। हसद जलन बालों का सफाया करने वाला नहीं, बल्कि तहलुकु दीन, ये इंसान के दीन को मूंदने वाला, इंसान की नेकियों को, अच्छे किए हुए कामों को बर्बाद कर देने वाला, खत्म कर देने वाला। उलमा ने हसद के बहुत से दरजात जिक्र किए। एक तो हसद के मुकाबले में एक चीज है रश्क, जिसको अरबी जुबान में गिबता कहा जाता है। रश्क क्या चीज है? रश्क ये है कि किसी को अल्लाह तबारक व तआला ने कोई नेमत दी तो इंसान उस नेमत के जाहिर होने की तमन्ना तो नहीं करता, खत्म होने की तमन्ना तो नहीं करता, खत्म होने की, छीन लिए जाने की तमन्ना करना ये तो हसद है, छीन लिए जाने की तमन्ना नहीं करता, बल्कि ये तमन्ना करता है कि ठीक है उसके पास रहे और बढ़ोतरी हो, उसके साथ साथ उसको जो नेमत मिली है वो मुझे भी मिल जाए, इसको रश्क कहते हैं। रश्क नाजायज नहीं, रश्क ये दीन के कामों में तो अच्छी चीज है। कोई तिलावत कर रहा है तो इंसान रश्क करे, इतने पारे पढ़ रहा है मैं उससे ज्यादा पढ़ूं। कोई नवाफिल पढ़ रहा है इंसान रश्क करे, कोई सुन्नतों वाली जिंदगी गुजार रहा है इंसान रश्क करे कि मैं भी उससे ज्यादा इबादतों में आगे बढ़ जाऊं, बढ़ चढ़ करके हिस्सा लूं। दीन के मामले में दूसरे से आगे बढ़ने की तमन्ना करना ये अच्छी चीज है, जबकि दुनिया के मामले में रश्क ये अगरचे जायज तो है। किसी को अल्लाह ताला ने माल दिया, सवारी दी, मकान दिया, उम्दा लिबास दिया, तो इंसान ये तमन्ना तो नहीं करता कि उससे छीन ली जाए, मगर ये तमन्ना करता है कि मैं भी उससे उसके जैसा मकान बना लूं, उसके जैसा लिबास मेरा भी हो, उसके पास भी रहे मेरे पास भी रहे। तो ये रश्क है। दुनिया के मामलात में अगरचे ये जायज है मगर ये अच्छी चीज नहीं, इस वजह से कि यही दुनिया की मोहब्बत आहिस्ता आहिस्ता, इब्तिदा में रश्क थी, इब्तिदा में तो ये था कि उसको भी मिले तो कोई बात नहीं मुझे भी मिल जाए, मगर आहिस्ता आहिस्ता फिर यही रश्क हसद में बदल जाता है। इस वजह से दुनियावी उम्र में तो रश्क अच्छी चीज नहीं, दीनी उम्र में अच्छी चीज है। उसके मुकाबले में हसद, दूसरे की नेमत के खत्म कर दिए जाने की तमन्ना करना, ये तो दीन के मामले में भी जायज नहीं, दुनिया के मामले में भी जायज नहीं, दीन के मामले में भी जायज नहीं। ये कोई ये कहे कि क्यों इतने पारे पड़ता है, न पड़े तो कितना अच्छा, दीन के मामले में हसद, ये हसद दीन के मामले में भी जायज है। हसद और जलन एक ऐसी बीमारी है जिसका नुकसान इंसान को दुनिया में भी भुगतना पड़ता है और आखिरत में भी भुगतना पड़ता है। दुनिया में भी हसद करने वाले को फायदा कुछ नहीं होता, हसद करने वाला हकीकत में अल्लाह रब्बुल इज्जत के फैसले पर एतराज करने वाला है, उंगली उठाने वाला है। इस वजह से कि जिसको अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से कोई नेमत मिली है तो वो किसने अदा की? जाहिर है अल्लाह ने दी, तो गोया वो उस आदमी पर हसद नहीं करता बल्कि अल्लाह के फैसले पर एतराज कर रहा है कि अल्लाह ने उसको क्यों दी।
इसलिए हसद का सबसे बड़ा इलाज यह है, सबसे पहला इलाज यह है कि इंसान अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से उसको जो कुछ मिला है उस पर राजी रहे, खुश रहे कि मेरे अल्लाह ने मुझे जिस हाल में रखा, मेरा परवरदिगार ही बेहतर जानता है कि मेरे लिए कौन सी हालत अच्छी, न हिजर अच्छा न विसाल अच्छा, न हिजर अच्छा न विसाल अच्छा, खुदा जिस हाल में रखे वो हाल अच्छा। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें कोई नेमत नहीं दी है तो उसमें भी अल्लाह ताला की कोई हिकमत है, मसलहत है। ये तो अल्लाह तबारक व तआला की तकसीम है, किसी को ज्यादा देते हैं, किसी को कम देते हैं, कभी किसी वक्त किसी को किसी नेमत से खुशी देते हैं तो दूसरे को उसी नेमत से गम और रंज देते हैं। जरूरी नहीं कि हर हर माल वाला खुश ही हो। अल्लाह तबारक व तआला ने तीन बड़े बड़े आलम पैदा फरमाए, एक तो आलम जन्नत है, उसमें खुशियां ही खुशियां, राहतें ही राहतें, उसमें रंज और तकलीफ नाम की कोई चीज नहीं। अल्लाह ताला हमें उन जन्नत की नेमतों से मालामाल करवाए। और दूसरा आलम ये दोजख है, जहन्नम है, वहां तकलीफें ही तकलीफें हैं, सजाएं ही सजाएं, अदाबात ही अदाबे, दुख ही दुख, वहां राहत नाम की कोई चीज नहीं। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए उससे। और तीसरा आलम ये आलम दुनिया है, यहाँ राहत भी है, यहाँ तकलीफ भी है, यहाँ खुशी भी है, यहाँ गमी भी है, यहाँ हंसना भी है, यहाँ रोना भी है, यहाँ बरकत भी है, यहाँ बेरोजगारी भी है, दुनिया में सब कुछ। अल्लाह तबारक व तआला किसको किस हाल में रखना है उसको बेहतर जानते हैं। कभी ऐसा होता है कि किसी को माल दिया होता है, हम उस पर हसद करते हैं कि देखो कितना खुश है, हालांकि मालदार होने के बावजूद कभी कभी ऐसी बीमारियां हो जाती है कि उस माल से फायदा उठाना चाहिए, नहीं उठा सकता। माल तो है, शुगर हो गया है, अब पैसे तो बहुत है, मगर बहुत सारी चीजें जिसको ये आदमी जिसके पास ज्यादा माल नहीं है और वो हसद कर रहा है, वो जितनी चीजें खा रहा है उसको घुसना नहीं खा रहा है, तो ये अल्लाह के तब्दीली फैसले हैं। तो हसद का सबसे पहला इलाज तो ये कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें जिस हाल में रखा है, हम ये कहे परवरदिगार तूने जिस हाल में रखा है हम उस पर खुश। अगर ऐसा नहीं किया तो फिर इंसान दिल ही दिल में कुड़ता रहेगा, उसको फायदा कुछ नहीं होगा। कहते हैं कि किसरा के दरबार में एक मर्तबा एक मछेरा एक बहुत बड़ी मछली लेकर के बादशाह सलामत की खिदमत में आया। उसका वजन 4 किलो मछली थी। बादशाह सलामत बहुत खुश हुआ, बादशाह को बहुत पसंद आया उसका ये तोहफा और हदिया, और उसको 4,000 दिरहम हदिये में दे दिए। जब 4,000 दिरहम हदिये में दिए तो बादशाह की एक बावी थी, उसको असर हुआ, जलन हुआ, मैं बादशाह की इतनी खिदमत करती हूँ मुझे कुछ नहीं मिलता, और ये मछेरा एक मछली लेकर आया उसको 4,000 दिरहम मिल गए। उसने असर किया, जलन किया, जलन करते हुए उस बावी ने मछेरे से ये पूछा कि ये बता कि ये मछली नर है या मादा, मेल है या फीमेल है। वो ये सोच रहा था कि अगर मछेरा ये कहेगा कि नर है तो मैं ये कहूंगी कि बादशाह को मादा पसंद है, और अगर वो मछेरा ये कहेगा कि ये मादा है तो फिर मैं ये कह दूंगी कि नहीं, बादशाह को तो कौन सी पसंद है, नर पसंद है। मछेरा बड़ा होशियार था, उसने कहा ला ज़करुन वला उन्था, न तो ये नर है न तो ये मादा है बल्कि ये मुखन्नस है, सुनता। अब बादशाह बहुत खुश हुआ कि इतना अच्छा जवाब दे दिया मछेरे ने, उसको
थैली से 4,000 दिरहम और निकाल करके दे दिए, बजाय 4 के 8,000 दिरहम हो गए। बादी को और ज्यादा हसद हुआ, जलन हुआ कि मैं तो 4,000 दिरहम निकलवाना चाहती थी और बजाय 4 के उसको 8 मिल गए, 8,000 दिरहम मिल गए। अब वो बछड़ा उसको लेकर के जा रहा था 8,000 दिरहम को, जाते जाते उसमें से एक दिरहम नीचे गिर गया। मछेरे ने उस दिरहम को नीचे से उठा करके फिर से ले लिया। अब बादी को फिर उंगली उठाने का मौका मिल गया। कहने लगी, बादशाह सलामत देखो कितना लालची आदमी है, आपने उसको 8,000 दिरहम दिए, इतना बड़ा तोहफा उसको पसंद नहीं आया, कि एक दिरहम नीचे गिर गया तो 9,999 दिरहम तो उसके पास थे, उस एक दिरहम को नीचे उसे उठा कर ले रहा है, ये तो शाही आदाब के खिलाफ है, ऐसा नहीं होना चाहिए। बादशाह ने फिर उस मछेरे से पूछा, क्यों तूने ऐसा किया, ऐसा नहीं करना चाहिए। उसने कहा, बादशाह सलामत असल में ये जो एक दिरहम नीचे गिर गया है उस पर आपकी तस्वीर और आपका नाम है, और मुझे ये पसंद नहीं कि आपकी तस्वीर और आपका नाम और वो जमीन पर गिरा पड़ा रहे, इसलिए मैंने उसको फौरन उठा लिया। बादशाह को ये जवाब बहुत पसंद आया, उसने थैली में से और 4,000 दिरहम निकाल करके दिए। अब 12,000 दिरहम हो गए, बादी और ज्यादा जलने लगी, हसद करने लगी, और ये 12,000 दिरहम को लेकर के अब वापस हो रहा है। तो हसद करने वालों का अंजाम यही होता है कि वो दिल में कुड़ते रहते हैं, जलते रहते हैं, और सामने वाली की नियामतों में जब इजाफा होता जाता है तो उसकी मुसीबत में कमी आने के बजाय और ज्यादती होती चली जाती है। कहते हैं कि एक मर्तबा बादशाह ने अपने एक खास वजीर को बहुत करीब बना लिया, मुकर्रब बना लिया, बहुत कुछ उसको हदीये तोहफे दे रहा है, दूसरा वजीर उससे हसद कर रहा है, जलन कर रहा है कि बादशाह इसको क्यों इतना करीब रखता है, हमें क्यों करीब नहीं बुलाता। उसने सोचा कि कोई तदबीर करनी चाहिए इसको बादशाह से दूर करने की। चुनांचे एक मर्तबा उस वजीर ने बादशाह से जाकर के कहा कि ये जो वजीर है ना, जिसको तुमने बहुत अपना अरीब बुला रखा है, अपने पास बिठाए रखते हो, खास बनाए रखते हो, ये आपके बारे में ऐसा कहता है, आपके बारे में ऐसा कहता है कि आपके मुंह में से तो बहुत सारी बदबू आती। बादशाह ने कहा, अच्छा ऐसी बात है, जाओ उसको लेकर के आओ। अब वजीर उसको बुलाने गया और जा करके पहले बहुत सारा लहसुन दावत दे करके उसको खिला दिया, लहसुन वाला खाना खिला दिया, और कहा कि जल्दी से अभी आपको बादशाह सलामत याद कर रहे हैं, बुला रहे हैं। अब वो खास वजीर बादशाह के दरबार में पहुंच रहा है तो उसने सोचा मेरे मुंह में से तो लहसुन की बदबू आ रही। चुनाचे मुंह पर हाथ रख करके बादशाह के पास गया। बादशाह को यकीन हो गया कि देखो मुंह पर हाथ रख कर क्या रहा है, उसने जो कहा है वो सही है, लिहाजा ये मेरे बारे में यही कहता हो कि बादशाह के मुंह में से बदबू आ रही है। बादशाह ने अपने गवर्नर के नाम एक खत लिख दिया जिसमें ये लिख दिया कि ये आदमी जैसे ही आपके पास पहुंचे फौरन इसको कत्ल कर दो, और वो खत उसी आदमी को दे दिया कि जाओ ये मेरे पुराने गवर्नर तक जा करके पहुंचा। वो हसद करने वाला जो वजीर था वो ये सब देख रहा था, उसने देखा कि चिट्ठी लिखी और चिट्ठी लिख करके वो कहीं ले जा रहा है, हो सकता है बादशाह ने मेरी बात नहीं मानी हो, बादशाह ने इनाम लिख दिया होगा इस चिट्ठी में, अब ये इनाम इसको क्यों मिल जाए, उसको तो हसद था, इसको क्यों मिल जाए, ये इनाम तो मुझे ही मिलना चाहिए। उसने अपने खास करीब बादशाह का जो खास और करीब वजीर था उससे ये पूछा कि बादशाह ने क्या कहा, क्या ये चिट्ठी पुना साहब को पहुंचाने का कहा है, लाओ ये चिट्ठी मुझे दे दो मैं पहुंचा देता।
अब ये चिट्ठी लेकर के जैसे ही पहुंचा है गवर्नर के पास, जल्लाद के पास, फौरन उस हसद करने वाले को कत्ल कर दिया। अब ये बादशाह का खास करीबी वजीर दोबारा बादशाह के दरबार में हाजिर हुआ और बादशाह ने देखा ये तो जिंदा है। पूछा कि क्यों तूने वो चिट्ठी पहुंचाई नहीं थी? उसने बतलाया कि ऐसा हुआ कि फुला वजीर ने ये कहा कि मैं पहुंचा देता हूं। अब तूने मेरे बारे में ऐसा कहा था कि मेरे मुंह में से बदबू आती है। कहा नहीं। फिर मुंह पर हाथ रख करके क्यों आ रहा था? कहा वो इसलिए कि उसने मुझे लहसुन खिलाया। बादशाह को यकीन हो गया कि वो हसद करने वाला वजीर था। उसका अंजाम ये हुआ कि वो हसद कर रहा था, हसद में खुद ही मर गया, खुद ही कत्ल कर दिया। तो हसद एक बहुत बड़ी रूहानी और बातिनी बीमारी है, गुनाह है। हमेशा उससे अपने आप को बचाने की फिक्र करनी चाहिए और हमेशा अपने दिल को अपने मुसलमान भाई के बारे में बिल्कुल पाक और साफ रखना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला हर तरह की रूहानी और बातिनी बीमारियों से हम सब की पूरे पूरी हिफाजत फरमाए। वा अक़ुल दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।